एक किसान के पास एक छोटी बकरी थी और उसके साथ एक तोता भी रहता था। एक दिन किसान दूध बेचने शहर जा रहा था कि अचानक उसका पैर फिसल गया और वह सड़क किनारे घायल होकर गिर गया। बकरी और तोता चिंतित होकर उसे ढूंढने निकल पड़े। रास्ते में तोते का पंख एक कांटे में फंस गया, लेकिन बकरी ने हार नहीं मानी। वह दूध की बाल्टी लेकर खुद शहर पहुंची और सारा दूध बेच आई। लौटकर उसने किसान और तोते का इलाज कराया। आखिर में बकरी उदास हो गई क्योंकि किसी ने उसके प्रयास की सराहना नहीं की।